हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू पेरेंटिंग इंडिया। दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है। इस वीडियो में हम बताएंगे कि बच्चों की खांसी कैसे ठीक की जाए। इससे ना केवल बच्चों की खांसी ठीक की जा सकती है बल्कि बड़ों की खांसी भी, जो कि कितनी भी पुरानी हो, वो ठीक की जा सकती है। ये घरेलू उपाय है और जो हर कोई कर सकता है, इसमें कोई खर्चा नहीं है आपका। तो दोस्तों, शुरू करते हैं ये वीडियो। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए हुए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप हमारी सभी पेरेंटिंग रिलेटेड वीडियो सबसे पहले देख सकें। तो दोस्तों, शुरू करते हैं ये वीडियो। बच्चों की खांसी को ठीक करने के लिए आपको ज़रूरत होगी एक अमरूद की, वो भी अच्छे से पके हुए अमरूद की। एक पका हुआ अमरूद लीजिए और उसे गैस पे भून लीजिए। चारों तरफ से उसे भूनिए और फिर उसके छिलके को उतार दीजिए। छिलके को उतार देने के बाद उसके ऊपर वाले पोर्शन को, जो अच्छे से पका हुआ है, उसे काट कर अलग कर लीजिए। और इसमें आप चाहें तो चाट मसाला मिला के या काला नमक मिला के भी बच्चे को दे सकते हैं। और आप देखेंगे कि 2-3 दिन में बच्चे की कितनी भी पुरानी खांसी हो, वो ठीक हो जाएगी। ऊपर का पार्ट सिर्फ इसलिए हमने लिया क्योंकि यही अच्छे से भुना हुआ है। अंदर का पार्ट है वो थोड़ा कम भुना होता है। आप चाहें तो पूरा अमरूद भी यूज़ कर सकते हैं और ये टेस्ट में भी बहुत अच्छा होता है। ये अमरूद आप 6 महीने से बड़े बच्चे को दे सकते हैं और अगर बच्चा 1 साल से छोटा है तो उस केस में नमक या कोई चाट मसाला मत डालिए, ऐसे ही बच्चे को दे दीजिए। और बच्चा 1 साल से बड़ा है तो आप काला नमक या चाट मसाला डाल के बच्चे को दे सकते हैं। लेकिन 6 महीने से छोटे बच्चे को आपको ये नहीं देना है। इससे कितनी भी पुरानी बच्चे की खांसी होगी वो बहुत जल्दी ठीक हो जाएगी। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी और हेल्पफुल लगी तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। और आगे आप किस टॉपिक पे वीडियो देखना चाहते हैं वो भी हमें कमेंट करके बताइए। थैंक यू दोस्तों।